ये आप कहाँ से आए हैं? मैं दिल्ली से आया हूँ। दिल्ली से किस जगह से? दिल्ली नॉवल्टी सिनेमा के पीछे से। अच्छा, तो आपने ये तिलक सेट बाजार पहले में। कहीं पे दिखाने की कोशिश करी? नहीं, ये कहीं नहीं दिखाया मैंने। हेलो दोस्तों, एस के इलेक्ट्रॉनिक्स सर पर आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये अकाई का मेरे पास एक होम थिएटर रिपेयर होने के लिए है, जो कि दोस्तों 10 से 12 साल पुराना होम थिएटर है। और इसके अंदर जो प्रॉब्लम थी, काफ़ी सारी प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दी है, क्योंकि कस्टमर ने पहले ही इसमें थोड़ा बहुत सामान डाल रखा था, थोड़ा सा रह रहा था, जहाँ से वो कुछ भी मतलब उन पे नहीं हो पाया होगा, किसी वजह से कुछ भी हो सकता है। अब कस्टमर हैं, देखिए वो तो काफ़ी प्रैक्टिस करी उन्होंने, मतलब काफ़ी सारा उन्होंने करने की कोशिश करी, काफ़ी हद तक उन्होंने मतलब इसमें काम किया, बहुत अच्छा किया है उन्होंने काम इसमें। लेकिन इसमें फिर भी फॉल्ट क्या रह गया, जो स्पीकर था उनके मतलब सेट को ऑन करने के बाद इसमें डीसी आ रही थी, हमिंग आ रही थी, और इसमें काफ़ी सारा सामान जला हुआ था। देखिए जैसे मैं दिखा सकता हूँ, अभी मैंने जो इसमें सिर्फ एक कंपोनेंट डाला है उससे सारे ठीक हो गए, और बाकी यहाँ पे ये रेजिस्टेंस डाली है। उसका कैसे पता लगा कि मुझे यही कंपोनेंट ख़राब हुआ, अभी आपको बताऊँगा, क्योंकि आप सारे ट्रांजिस्टर डाल दो फिर भी फॉल्ट वही दिखाएगा, सिर्फ इस कंपोनेंट की वजह से। रीज़न बताऊंगा अभी। देखिए सबसे पहले तो ये वाली रेजिस्टेंस इसमें सारी ख़राब थी, इनकी वैल्यू दोस्तों इतनी शिफ्ट हो चुकी थी, मेगा ओम में आ रही थी सभी की वैल्यू। और ये दोस्तों हमारी एमीटर पे लगी हुई है, ये रेजिस्टेंस सभी के ये ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं। एक हमारा दोस्तों यहाँ पे एनपीएन है, एक पीएनपी है। जैसे आप बता देता हूँ, 1830 जो हमारा एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है, 1228 जो हमारा पीएनपी ट्रांजिस्टर है, जो कि यहाँ पे देखिए दोस्तों लगा हुआ है। ये देखिए अकाई इलेक्ट्रॉनिक्स का है, ये पुराना, काफ़ी पुराना सेट है। मैं इसमें नया ये दिखा देता हूँ जो हमने अभी इसमें डाले हुए हैं, ये देख सकते हो। ये देखिए D1830, ठीक है ना, D1830, जो कि दोस्तों एक एनपीएन ट्रांजिस्टर है। इसमें एक एनपीएन एक पीएनपी, एक एनपीएन एक पीएनपी, एक एनपीएन एक पीएनपी, इस तरह से ट्रांजिस्टर डला हुआ है। अब यहाँ पे जितनी भी रेजिस्टेंस लगी हुई थी सारी, उनकी वैल्यू इतनी ख़राब हो चुकी थी, मतलब ये बर्न है अंदर इंटरनली स्ट्रक्चर से, तो ये हमारी ख़राब हो चुकी थी। तो हमने यहाँ पे दोस्तों जो रेजिस्टेंस लगाई है, 1 ओम की रेजिस्टेंस लगाई है। ये जो ऊपर आप देख रहे हैं, ये स्पीकर के आउटपुट के लिए है, और यहाँ से स्पीकर के आउटपुट का कनेक्टर, ये भी स्पीकर के आउटपुट का कनेक्टर है, और ये वाला भी स्पीकर के आउटपुट का कनेक्टर है। अब इसमें दोस्तों फिर भी क्या हुआ था, आउटपुट में फिर भी डीसी आ रही थी, फिर भी हमिंग आ रही थी। तो हमने क्या देखा दोस्तों, अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए मैं आपको मल्टीमीटर से दिखाता हूँ। यहाँ पे दो रेगुलेटर आईसी लगी हुई हैं, देख सकते हो। ये एक तो दोस्तों यहाँ पे है हमारी 7815, एक है यहाँ पे 7915। तो 7815 क्या करती है, माइनस के 15 वोल्ट को निकालती है, और जो 7 यहाँ पे जो ये है 7909 होता है, या 015 होता है, या 15 होता है, ये अलग वोल्टेज के लिए, मतलब अलग अलग वोल्टेज के लिए है। दिखाता हूँ, चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ। देखिए मैं पहले दिखाता हूँ आपको इसकी आउटपुट। तो यहाँ पे मल्टीमीटर लिया, ये देखिए। अब यहाँ पे क्या हो रहा था, इस वाले रेगुलेटर पे वोल्टेज शॉर्ट हो रही थी। तो मैं यहाँ दिखा देना चाहता हूँ आपको, ग्राउंड कर, या मैंने पहले एक पॉजिटिव यहाँ पे एक लाइन को ग्राउंड कर लेता हूँ। तो मैं इसको यहाँ से ग्राउंड कर रहा हूँ, फिर भी इसमें हमिंग आ रही थी, मतलब सारे ट्रांजिस्टर डालने के बाद भी, सारी रेजिस्टेंस डालने के बाद भी फिर भी हमिंग आ रही थी। तो यहाँ क्या था, एक वोल्टेज हमें नहीं मिल रही थी। अब यहाँ पे अभी वोल्टेज दिखाऊंगा, ये तो हमारा निगेटिव है। देखिए यहाँ पे जो ये DC 15 वोल्टेज आ रही है ना, ये हमारी नहीं मिल रही थी, यहाँ पे शॉर्टिंग आ रही थी इधर पे भी, DC 15 वोल्टेज पे भी। अब ये DC 15 वोल्ट जो है दोस्तों, ये हमारा क्या करता है, एक रेगुलेटर बनाता है 7815, ठीक है ना, प्लस वोल्टेज 7815 प्लस बनाता है, 7915 जो है वो माइनस बनाता है, ठीक है ना। वहाँ पे थोड़ा गलत हो गया था पहले। तो देखिए मैं यहाँ पे रेगुलेटर रखा हुआ भी है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये देख सकते हैं। ये देखिए 7915 जो है, 7915 माइनस वोल्टेज के लिए, 7815 जो प्लस वोल्टेज के लिए। तो दोस्तों इसमें क्या हो रहा था, इसमें प्लस वोल्टेज और माइनस वोल्टेज में दिक्कत आ रही थी। तो उससे क्या होता है, जब हमारे यहाँ पे देखिए, मैंने हटा दी प्रोब, ये आईसी लगी होती है यहाँ पे, देखिए 2058 2058 आईसी यहाँ पे, और एक आईसी लगी हुई है यहाँ पे, देख सकते हो 2058। तो ये हमारे ओप एम्प जैसे, मतलब जिसे कहते हैं ना प्री एम्प, ये प्री एम्प के लिए लगी होती है, और इन पे सारों पे ऑडियो जाती है। तो इसके पे क्या हो रहा था, बेस पे जो है वोल्टेज आ रही थी, जबकि आना चाहिए बेस पे हमारा इससे आईसी से सिग्नल, दोनों से। जब तक ये सिग्नल आउटपुट नहीं करती, जब तक इस पर सही वोल्टेज ना हो। अब इन पे दोनों पे सही वोल्टेज है, तब हमारे सिग्नल दोनों में आउटपुट अच्छे से आ चुका। पहले इन पे फिर भी डीसी आ रही थी, मतलब यहाँ से करंट आउटपुट आता है, ऐसा लग रहा था कि ये ट्रांजिस्टर शॉर्ट है। तो हमने सारे ट्रांजिस्टर चेक करे, बिल्कुल ओके थे, फिर भी यहाँ पे ऐसी दिक्कत आई थी। तो हमने यहाँ पे दोस्तों एक रेगुलेटर बदला और हमारा ओके हो गया।
तो चलिए दोस्तों अब आपको दिखाता हूँ, मैं सेट को चला करके दिखाता हूँ। ये तो इसकी इंटरनली बेस है और ये भी इसकी दोस्तों हाफ शॉट है। देखिए आपको दिखाता हूँ, हाफ क्या है, फुली शॉट है, बस ये चल रही है इतनी काफ़ी है। अब देखिए इसकी रीडिंग देखिए, ये देखिए 0.08 ओम्स के आसपास रीडिंग आ रही है, 9। ये देखिए, तो ये हमारे इसकी बेस की वो। तो चलिए दोस्तों इसे मैं सेट को ऑन करता हूँ। अब ये बिल्कुल ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। जब आपके पास ऐसी समस्या है ना कि भाई हमारा ये सारे आपके ट्रांजिस्टर बिल्कुल ओके हैं इस तरह के एम्पलीफायर में, इस तरह के कंप्यूटर में, तो उसकी जो रेगुलेटर आईसी है ना, यहाँ पे रेगुलेटर आईसी जिन्हें हम रेगुलेटर बोलते हैं, जो हमारे कन्वर्ट करते हैं रेगुलेटर का काम, तो ये आपको चेंज कर देने हैं। तो चलिए दोस्तों अब इनपुट देते हैं इसके अंदर और आपको दोस्तों पूरा कम्प्लीटली चला के दिखाते हैं इसे। तो हमारा इसमें रेगुलेटर की दिक्कत थी, हमने रेगुलेटर चेंज किए और हमारे ट्रांजिस्टर पे हमने एमीटर पे 1 ओम की रेजिस्टेंस लगाई और हमारा जो सेटअप है वो ओके हो चुका है। अब आपको चला के दिखाते हैं। तो हमने कोई भी एक सॉन्ग प्ले किया, सेट को ऑन कर रखा है हमने। अब आपको दिखाता हूँ, ये हमारा एक स्पीकर, तो एक तो ये बेस के लिए हो गए। देखिए मैं आपको अलग से अपना स्पीकर एक लगा के दिखाता हूँ। देखिए मेरे पास यहाँ पे स्पीकर रखा हुआ है जो कि आप हर एक वीडियो में देखते होंगे टेस्टिंग के लिए। इसके अंदर मैंने क्या है, पिन विन लगा रखी है, पिन सेट कर रखी है। तो मैं इस स्पीकर को यहाँ से निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मैंने स्पीकर लिया नॉर्मल, एक 8 इंची का है ये सब ऊपर। अब देखिए इसकी ये बेस की आउटपुट है यहाँ पे, ये देखिए, ये देखिए, ये सब ऊपर आउट हो रहा है यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पे मैं दोस्तों सैटेलाइट के स्पीकर और दिखा देता हूँ आपको। चारों सभी स्पीकर बज रहे हैं, अब कोई स्पीकर में भी दिक्कत नहीं है। तो चलिए अब स्पीकर भी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे हैं हमारे स्पीकर, ये देखिए दोस्तों। अब स्पीकर दिखाता हूँ आपको सही तरह से, यहाँ पे तार से नहीं, ये देखिए, ये हमारा ये देखिए यहाँ पे ट्विटर चलते हैं हमारे 8 ओम्स वाले और यहाँ 4 ओम्स के स्पीकर हैं। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे पूरा बोर्ड एकदम ओके हो चुका है, सिर्फ ये रेगुलेटर ख़राब था उसके बाद में। और हमारे ये यहाँ पे ट्रांजिस्टर के जितने भी ये एमीटर पे रेजिस्टेंस लगी हुई हैं, ये तो बर्न हो ही जाती है जब ये हमारे शॉर्ट होते हैं, क्योंकि डायरेक्ट डीसी चली जाती है। तो अगर आपके पास भी ऐसी समस्या है, उसमें आपने सारे ट्रांजिस्टर लगा दिए, सारी चीज़ करके देख ली, फिर भी हमारा ये सेट नहीं हो रहा, तो अपनी प्लस वोल्टेज और माइनस वोल्टेज ये ओके कर लेनी है आपको और प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों जिनका ये सेट है, मैं उनसे एक बार मिलवाना चाहता हूँ आपको। ये देखिए हमारे पास अंकल जी आए हैं। तो अंकल जी आप कहाँ से आए हैं? मैं दिल्ली से आया हूँ। दिल्ली से किस जगह से? दिल्ली नोवेल्टी सिनेमा के पीछे से। अच्छा, तो आपने ये तिलक सेट बाजार। पहले कहीं पे दिखाने की कोशिश करी? नहीं, ये कहीं नहीं दिखाया मैंने, सिर्फ इनके पास ही लेके आऊँ या खुद काम करा थोड़ा बहुत, या इनके पास लेके आया। अच्छा अच्छा अच्छा, आपने वीडियो देख के काम किया? हाँ जी, इन्हीं की वीडियो देख के मैंने काम सीखा, बाकी मेरा तो कुछ और काम है। आपने दूसरी जगह क्यों नहीं दिखाया ये? मतलब मुझे खतरा था कि ये सही नहीं हो पाएगा और कहीं से और ख़राब हो जाएगा। कभी लोकल पार्ट डाल दें या कुछ हाँ। उसमें धोखाधड़ी हो जाए ना। इसी वजह से मैं दिल्ली से यहाँ आया हूँ, बकरवा गाँव। कितने दूर पड़ा आपको करीब यहाँ से? ये तकरीबन 60-65 किलोमीटर पड़ा दिल्ली से। 60-65 किलोमीटर दूर पड़ा है। जी। तो भाई इनका होम थिएटर ओके हो चुका है। सिर्फ अब इसमें स्पीकर जो लेके आए हैं, उसके स्पीकर तो सिर्फ इसमें एक ही है, ठीक है, सिर्फ ये वाला देख सकते हैं, ये वाला स्पीकर ठीक है। बाकी तो ये लेके नहीं आए हैं, वो तो टेस्ट कर लेंगे अपने आप। लेकिन जो इंटरनल स्पीकर है वो मैंने बता दिया है, इसका जो सबवूफर है वो हमारा चेंज होगा, क्योंकि ये हाफ शॉटिंग आ रही है। अगर मैं इसे दोबारा से इसी लगा देता हूँ तो दोस्तों जल्दी हमारा एम्पलीफायर फिर से उड़ जाएगा।